करवा चौथ हिंदू धर्म के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन मनाया जाता है। इस वर्ष करवा चौथ 20 अक्टूबर 2024 को मनाया जा रहा है। इस दिन विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र, सुख, वैवाहिक जीवन को बनाए रखने के लिए निर्जला व्रत रखती है, जिसका पारण चांद निकलने पर किया जाता है। करवा व्रत की शुरुआत हमेशा सरगी खाने पर होती है, जो सूर्योदय से करीब 2 घंटे पहले खाई जाती है। इस दौरान करवा माता, भगवान गणेश और चंद्रमा की विधि पूर्वक पूजा की जाती है। इस साल करवा चौथ पर भी भद्रा का साया रहेगा। ऐसे में आइए जानते हैं इस दौरान सुहागिनियों को किस प्रकार के कार्य से बचना चाहिए। एस्ट्रोलॉजर कविता जांगिन ने बताया कि करवा चौथ के दिन पूजा के लिए शुभ मुहूर्त शाम 5:46 से शुरू होगा। यह मुहूर्त शाम 6:07 तक रहेगा। कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी पर करवा चौथ का व्रत रखा जाता है। व्रत सुहागिनी महिलाएं अपने पति की लंबी आयु, सुख, शांति, समृद्धि, अखंड सौभाग्यवती प्राप्ति के लिए निर्जला व्रत रखती है। 20 अक्टूबर को 6:24 से 6:46 तक भद्रा का साया रहेगा। इसलिए सभी विवाहित महिलाएं इन 12 नाम को लेकर करवा चौथ के व्रत की शुरुआत करें, जो कि है धन्या, दधिमुखी, भद्रा, महामारी, खरानना, कालरात्रि, महारुद्रा, विष्टि, कुलपुत्री का, भैरवी, महाकाली, असुर शयकारी। इन नामों के साथ अपने करवा चौथ के दिन की शुरुआत करें। नमस्कार, राधे राधे, मैं एस्ट्रो कविता जांगिर। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है। इस वर्ष यह व्रत 20 अक्टूबर को रखा जाएगा। सुहागन स्त्रियां करवा चौथ का व्रत अपने पति की लंबी आयु, सुख समृद्धि और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए निर्जला व्रत रखती है। इस वर्ष 20 अक्टूबर को प्रातः 6:24 से लेकर के 6:46 तक भद्रा का साया रहेगा। इसलिए सुहागन स्त्रियां इस वर्ष करवा चौथ के व्रत को प्रारंभ करने से पहले भद्रा के 12 नामों का उच्चारण करके ही इस व्रत को प्रारंभ करें। भद्रा के ये 12 नाम इस प्रकार हैं: धन्या, दधिमुखी, भद्रा, महामारी, खरानना, कालरात्रि, महारुद्रा, विष्टि, कुलपुत्रिका, भैरवी, महाकाली और असुरशेकारी। भद्रा के इन 12 नामों का उच्चारण करके ही करवा चौथ के व्रत का संकल्प लें। 20 अक्टूबर को करवा चौथ की पूजा का जो समय रहेगा वो शाम को 5:46 से लेकर के 7:02 तक ही रहेगा। राधे राधे, स्वस्ति।